गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, इन स्टैंडर्ड फोर्थ इंग्लिश लेसन नंबर 8, जल द लिटल ड्रॉप, राइट। इन लास्ट 3 लेक्चर वी ऑलरेडी एक्सप्लेन द व्हाट इज द चैप्टर, राइट। सो नाउ मूविंग ऑन, द नेक्स्ट टॉपिक इज हार्ड वर्ड्स। नंबर 1, LIQUID, लिक्विड, SOLID, सॉलिड, HYDROGEN, हाइड्रोजन, OXYGEN, ऑक्सीजन, FEDUP, फैड अप, SCOLDING, स्कॉल्डिंग, DISCOMFORT, डिस्कम्फर्ट, CHEMICAL, केमिकल, ARRANGEMENT, अरेंजमेंट, COMPANION, companion, DEPENDENT, dependent, ENVIROMENT, environment, GENERATE, generate, FACTORY, factory, POLLUTION, pollution, right. So this is the hard word. Now moving on, next one is the meaning. Amazement matlab surprise, CURPRISE, surprise. Audience matlab public, PUBLIC, public. Bored matlab impatient, IMPATIENT. Brilliance matlab intelligent, INTELLIGENT. Chaos means disorder, DISORDER. Dreadful means very bad. Huff means angry, and pollution means dirty, right. So this is the meaning. Now moving on, so next one is the MCQ. What did Miss Air tell Jal to do, right? Miss Air ne Jal ko kya bola? Think, change, run and work. What? Think, right? So answer is A, think. Number 2, I have every right to do so. What does Master Mountain say this? A, Master Mountain is stronger than Jal. B, Jal is young. C, Master Mountain is older than Jal. D, Master Mountain's great grandfather formed Jal, right. So answer is D. Number 3, why does Master Mountain call Jal the life giver, right? Master Mountain usko kya kyun bol rahe hai, wo life giver hai. All living things will die without Jal. Everyone loves him. He helps everyone. Yeah, he make everyone happy, right? So answer is A, all living things will die without Jal. Number 4, who tells Jal that he is changing, right? Kisne bola ke Jal hai wo already change ho gaya hai? Wise fish, sir, son, Miss Air, ya Auntie River, right? So answer is wise fish, right? So next one, question number, read and answer. So first one, who is Jal? Why does he call himself free, right? So answer is, Jal is a little drop of water. Jal can flow anywhere, so he call himself free, right? So easy. Jal is a little drop of water and Jal can flow anywhere, so he call himself free, right? Easy. Number second jo hai wo hume sirf textbook mein hi karna hai. So yahan pe given below are the character from the play, name them, aapko uska naam likhna hai, then number them in the order Jal visit them, aur fir uska number dena hai कि वो पहले जल किस किस के पास पहले गया था, फिर सेकंड गया था, थर्ड गया था, राइट। सो फर्स्ट वी राइट अ नेम। सो फर्स्ट दिस इज अ मास्टर माउंटेन, यस, हियर इज अ वाइस फिश, मिस एयर,
एंटीरी वॉर एंड सर सन, राइट। तो फर्स्ट वो गए थे, यहाँ पे वन लिख लेना है, मिस एयर के पास, देन सन के पास, देन माउंटेन के पास, रिवर के पास एंड लास्ट वन द वाइस फिश के पास, राइट। तो ये क्वेश्चन आपको सिर्फ आपकी टेक्स्ट बुक में लिखना है। नाउ मूविंग ऑन नंबर 3। वाई वॉज जल फेड अप, वॉट डिड ही वॉन्ट, जल है वो क्यों फेड अप हो गए थे, उसको क्या चाहिए था। जल वॉज फेड अप ऑफ बींग जल एंड ऑफ गोइंग थ्रू सम वॉटर साइकिल, ही वॉन्टेड अ चेंज फ्रॉम हिज सेम रूटीन, राइट। इजी, जल इज वेरी फेड अप बींग अ जल एंड ऑफ गोइंग थ्रू अ सेम वॉटर साइकिल, ही वॉन्टेड अ चेंज फ्रॉम हिज सेम रूटीन, राइट। सो दिस इज अ थर्ड वन। नाउ फोर्थ वन, वॉट एडवाइस डिड सर सन गिव टू जल, सर सन ने उसको क्या एडवाइस दी थी जल को। सो इजी, द सन एडवाइस दैट चेंज विदाउट रीजन इज नॉट अ गुड, राइट। सर सन ने बोला था ना कि विदाउट चेंज, कोई रीजन के बिना चेंज होना गुड, अच्छी बात नहीं है। सो सन एडवाइस दैट चेंज विदाउट रीजन इज नॉट गुड। नाउ नंबर 5, हु सेड टू होम, तो फर्स्ट वन ए उसमें है, वी हैव नॉट चेंज फ्रॉम मैनी मैनी ईयर्स, ये कौन बोला था और किसको बोला था। ये बोले थे सन सेड दिस टू जल, जल सन ने बोला था कि हम बहुत साल से चेंज नहीं हुए हैं, किसको बोला था, जल को। नंबर बी, पॉल्यूटेड, व्हाट डज दैट मीन, राइट, ये कौन बोला था पॉल्यूशन, उसका मतलब क्या होता है। जल सेड दिस टू द वाइस फिश, लास्ट में बोला था उसने पॉल्यूशन का मतलब क्या होता है। सो जल सेड टू वाइस फिश। नाउ नंबर 6, व्हाट हैपेंड टू जल इन द सिटी, राइट, जल के साथ सिटी में क्या हो रहा था। जल बिकम पॉल्यूटेड इन द सिटी, वो पॉल्यूटेड हो गया था, राइट। सो दिस इज द रीड एंड आंसर। सो अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज थिंक एंड आंसर। फर्स्ट वन, व्हाट डज सर सन मीन्स बाय आस्किंग इफ एनी ऑफ अस वेर टू चेंज एवरीथिंग इन द वर्ल्ड वुड बी इन द चोज, राइट। सर सन ने ये कौन से मीनिंग में उसको बोला था कि अगर हम चेंज हो गए तो सब जगह पे डिसऑर्डर, चोस मतलब डिसऑर्डर, सब चीज़ अलग हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, राइट। सो आंसर, सर नो दैट चेंज विदाउट रीजन इज नॉट ऑलवेज गुड बिकॉज लिविंग थिंग्स डिपेंड ऑन जल एयर एंड माउंटेन फॉर लाइफ, राइट। क्या बोला है, सर नो दैट चेंज विदाउट रीजन इज नॉट ऑलवेज गुड बिकॉज लिविंग बींग डिपेंड ऑफ जल एयर एंड माउंटेन फॉर लाइफ, राइट। हम लोग जो लिविंग थिंग्स है वो जल एयर और माउंटेन पे डिपेंड करते हैं, सो विदाउट एनी रीजन चेंज होना गुड नहीं है। नंबर 2, व्हाट डू यू थिंक इज पॉल्यूशन, हाउ मैनी काइंड ऑफ पॉल्यूशन आर यू अवेयर ऑफ, राइट। आपको क्या लगता है पॉल्यूशन मीन्स क्या, और आपके पॉल्यूशन के कितने टाइप्स है, और आपको कितने पॉल्यूशन पता है कौन से, राइट। सो पॉल्यूशन मीन्स बींग अ डर्टी, राइट, बिकम डर्टी इज अ पॉल्यूशन, राइट, यू नो दैट। सो काइंड ऑफ पॉल्यूशन कौन से पॉल्यूशन है, एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन एंड नॉइज पॉल्यूशन, राइट। सो इजी। नंबर 3, इज पॉल्यूशन अ गुड और बैड चेंज, सपोर्ट योर आंसर विथ अ रीजन, पॉल्यूशन क्लासेस हार्म लिविंग थिंग्स, राइट, सो पॉल्यूशन इज अ बैड फॉर अस। नंबर 4, What kind of change does Jal want in the change, in the end, right? Jal ko last mein kaun sa change chahiye tha? In the end, Jal asked for the change for a cleaner environment, right? So last mein Jal ne tha, bola tha ke last mein environment usko clean karne ke liye usne change bola tha, right? So number 5 jo hai wo hame nahi likhna hai, right? So question 4 tak likhna hai, theek hai? So today we are learn a MCQ hard words meanings, very short question, read and answer and think and answer, right. So I hope you are clear. Thank you.